नमस्कार। आज से करीब 7-8 महीना पहले हमने काफ़ी पॉपुलर बजट फ्रेंडली 60% मैकेनिकल कीबोर्ड का रिव्यू किया था, विच वॉज फ्रॉम एंड ई स्पोर्ट्स MK1200 मिनी। आज हम इसी का एक अपग्रेडेड मॉडल का लॉन्ग टर्म रिव्यू करने वाले हैं, MK1300 मिनी। इसको मैं लास्ट 3 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। आज की इस वीडियो में हम इसका लॉन्ग टर्म रिव्यू करेंगे, साथ ही मैं ये जस्टिफाई करूँगा कि इन दोनों में से कौन सा बेटर है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग से। बॉक्स तो सेम 1200 मिनी जैसा ही है। बॉक्स को ओपन करते ही हमें इसमें USB Type-C केबल मिल जाती है एंड टी स्पोर्ट्स का शादी का नियोता और कीबोर्ड इटसेल्फ मिल जाता है। MK1300 मिनी लुक्स में ऑलमोस्ट 1200 मिनी जैसा ही है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो फुल प्लास्टिक बिल्ड है, क्वालिटी इज ओके। मैं कहूँगा कि भाई 1200 मिनी की इससे थोड़ी बेटर क्वालिटी लगी मुझे। केबल इसमें डिटेचेबल Type-C मिल जाती है, 1.5 मीटर लॉन्ग विच इज ऑल्सो ब्रेडेड। चलो ये सब तो बेसिक है, आजकल सभी बजट कीबोर्ड्स में मिल जाता है। नाउ बात करते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड की, वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट एस्पेक्ट्स विच इज की कैप्स एंड स्विचेस की। तो MK1300 मिनी 2 डिफरेंट मॉडल्स में आता है, रेड लीनियर स्विचेस एंड ब्लू द क्लिकी स्विचेस में भी अवेलेबल है। मैंने रेड स्विचेस वाला मॉडल ऑर्डर किया था एंड यस, इस मॉडल में ऑटोमो ब्रांड के रेड स्विचेस मिल जाते हैं, नॉट लाइक MK1200 मिनी जिसमें जिक्सन के स्विचेस आते हैं। वैसे ये दोनों ही ब्राउन चेरी MX के क्लोन्स है, तो ज़्यादा कोई बड़ा फर्क इसमें पता नहीं चलता है। बट या पर्सनली मुझे ऑटोमो स्विचेस ज़्यादा रिस्पॉन्सिव लगे। ठीक है, नेक्स्ट 1300 मिनी के स्टेबलाइजर्स बहुत ही पुअर है, मतलब जब आप कीबोर्ड को यूज़ करोगे स्पेस बार एंटर वगैरह काफ़ी लूज फील होते हैं। इसका रीज़न वीक स्टेबलाइजर्स ही है। वैसे ये प्रॉब्लम 1200 मिनी में नहीं है और इसी वजह से 1200 मिनी पर मेरा टाइपिंग फील और भी बेटर लगा। ठीक है, रही बात की कैप्स एंड स्विचेस की, तो फॉन्ट एंड अदर प्रिंट्स आर गुड, स्क्रैच करने पर निकलती नहीं है। कैप्स की क्वालिटी इज एवरेज, ऊपर से फिनिशिंग ठीक है, बट जब आप एक पर्टिकुलर की को एग्जामिन करेंगे तो अनफिनिश्ड वर्क दिखता है। बट कांट कंप्लेन क्योंकि भाई बजट कीबोर्ड है भाई। ओवरऑल एक्सेप्टेबल की कैप्स है, इनको लेकर के कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। ओके, अब फटाफट से इनका कंपैरिजन कर लेते हैं MK1200 मिनी के साथ में। सबसे पहला नोटिसेबल फर्क है हाइट एडजस्टर को लेके। MK1200 मिनी में डबल हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि भाई 1300 मिनी जो कि टेक्निकली 1200 मिनी का अपग्रेड है, उसमें तो भाई एक भी हाइट एडजस्टर नहीं दिया गया है। दूसरा ये कि 1300 मिनी की बिल्ड क्वालिटी भी थोड़ी डाउन लगी मुझे, अगर आप इसे 1200 मिनी से डायरेक्ट कंपेयर करते हैं तो। डिज़ाइन दोनों की सिमिलर है, 1200 से 1300 के अपग्रेड में कोई मेजर चेंजेस नहीं दिखे मुझे। छोटे मोटे चेंजेस है, जैसे जिक्सन से ऑटोमो स्विचेस का अपग्रेड और मोर FN कीज के शॉर्टकट्स वगैरह। ऑलराइट, अब दोनों कीबोर्ड का साउंड टेस्ट कर लेते हैं। ध्यान से सुनिएगा, 1300 के 4 स्टेबलाइजर्स का साउंड आप नोटिस कर पाएंगे। ठीक है, चलिए बात है कीबोर्ड के RGB शोबाजी पर, क्योंकि 1300 मिनी एक बजट कीबोर्ड है, उस पर RGB सॉफ्टवेयर का सपोर्ट नहीं मिलता है। वही सवाए RGB काफ़ी कस्टमाइज हम नहीं कर सकते हैं। कुछ प्रीसेट्स हैं जिनमें हम साइकिल कर सकते हैं। ब्राइटनेस काफ़ी बैलेंस है, ज़्यादा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये RGB इफेक्ट्स की क्लिप देख लो, टोटल 14 RGB प्रीसेट्स मिलते हैं, जबकि 1200 मिनी में टोटल 17 RGB प्रीसेट्स अवेलेबल हैं। ऑलराइट, अब मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ तो भाई दोनों ही कीबोर्ड को मैंने काफ़ी लॉन्ग टाइम तक यूज़ किया। 1200 मिनी मुझे उन दोनों में से ज़्यादा बेटर लगा। इसके पीछे कई रीजंस हैं। पहला तो उस पर टाइपिंग का फील 1300 मिनी से काफ़ी प्रीमियम है। सेकेंड, बिल्ड क्वालिटी 1200 मिनी की थोड़ी बेटर है, प्लस बैक साइड पे हाइट एडजस्टमेंट का भी फीचर दिया गया है, जो 1300 मिनी में तो है ही नहीं भाई। कई लोगों को ये फीचर उतना खास नहीं लगेगा, बट मेरे लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। खैर, बात करें गेमिंग एक्सपीरियंस की, तो दोनों ही कीबोर्ड पर गेमिंग एक्सपीरियंस ऑलमोस्ट सिमिलर है। कोई रिस्पॉन्स लॉस या डिले वगैरह की कोई दिक्कत नहीं है।
बट इन टाइपिंग यहाँ 1200 मिनी थोड़ा बेटर लगा मुझे। 1200 मिनी पर जो टाइपिंग एक्सपीरियंस है इट फील्स प्रीमियम। वहीं 1300 मिनी पर सस्ते वाले स्टेबलाइजर्स हैं, इसलिए टाइपिंग में उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। प्लस 1300 मिनी को यूज़ करते टाइम मेरे सामने एक प्रॉब्लम आई थी। वह यूँ कि यूज़ करने के करीब 1 महीने के अंदर ही कीबोर्ड के E, F और P बटन थोड़े अनरिस्पॉन्सिव हो गए थे। उसमें से E बटन सबसे ज़्यादा अफेक्टेड था। इसका फिक्स करने के लिए हमने कई जुगाड़ लगाए पर कुछ खास फर्क नहीं पड़ा, तो अल्टीमेटली मुझे रिप्लेसमेंट के लिए सेंड करना पड़ा। ओवरऑल मैं कहूँगा कि भाई 1300 मिनी में मुझे कोई ऐसा खास अपग्रेड नहीं लगा। उल्टा कई ऐसे फीचर्स हैं जो इस मॉडल में नहीं मिलते हैं। टाइपिंग एक्सपीरियंस ऑल्सो ओके। एरो की लॉक का भी कोई ऑप्शन नहीं है। हाँ, ओटेमो स्विचेस है जो डेफिनेटली बेटर है जिक्सन से। बट अगर मुझे इन दोनों में से कोई एक लेना हो तो मैं डेफिनेटली 1200 मिनी ही चूज करूंगा, क्योंकि पहला तो वो 1300 मिनी से थोड़ा सस्ता है, उसका टाइपिंग एक्सपीरियंस भी बेटर है, हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन दिया गया है जो मेरे लिए काफी काम का है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई 1300 मिनी बकवास है, उसको यूज करने में कोई मजा नहीं, लेकिन भाई जब सेम फीचर्स प्लस सम एडिशनल फीचर उससे भी कम प्राइस 100-200 कम में मिल रहा है तो फिर भाई 1300 मिनी की एग्जिस्टेंस का मतलब ही क्या। ऑल्दो मर्जी आपकी, आपको जो भी कीबोर्ड पसंद आता है आप ले सकते हैं। अंडर 2000 बजट के अंदर आपको मैं एंटी स्पोर्ट्स का MK1200 मिनी ही रिकमेंड करूंगा, और अंडर 2500 के बजट में कॉस्मिक बाइट का आर्टेमिस कीबोर्ड, क्योंकि उसमें सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी है प्लस सम एडिशनल शॉर्टकट्स की भी मिल जाती है। ठीक है, तो आप कमेंट करके बताइए आपको कौन सा कीबोर्ड पसंद है और आप कौन सा कीबोर्ड लेने की सोच रहे हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। इस चैनल पर नए और इससे पीछे रिलेटेड कंटेंट को वॉच करने में इंटरेस्ट रखते हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए जी, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। देखने के लिए धन्यवाद।